दिल गवाही देता है। रिक्वेस्ट करती हूँ जवार हुसैन से कि वो तिलावत कलाम पाक से आगाज करें। हाँ जी बेटा सब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجيم بالله بسم الرحمن الرحمن भाई अपना माइक म्यूट करें, ये बच्चा कर रहा الرحيم जहीर भाई अपना माइक म्यूट करें, ये बच्चा कर रहा है तिलावत। القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم हेलो, आवाज आ गई थी। सही है जी, बिल्कुल ठीक है शाजी। आप पाठ डाल दें जी। अस्सलाम वालेकुम, सॉरी मेरा माइक म्यूट हो गया था। मैं कह रही थी माशाल्लाह बेटा बहुत अच्छा लगा, और जब बच्चे तिलावत करते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है कि इतने छोटे छोटे फरिश्ते अपनी पाक जुबान से तिलावत कर रहे हैं। मौला सलामत रखें, और उन माओं को सलाम जो अपने बच्चों की ऐसी तरबियत कर रहे हैं। अब यहाँ पर मैं कायशाना बसीरत, जिसकी आज किताब 3 मिनट कयामत में की किताब के ऊपर ये इवेंट है, उसका इंट्रोडक्शन दूंगी कि कायशाना बसीरत हर इंसान का एक शौक होता है कि वो अहले बैत की तालीमात को पढ़े, समझे, उन पे अमल करे, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये फैसिलिटी विजुअली इम्पेयर्ड पर्संस के लिए पॉसिबल नहीं थी। अगर पॉसिबल थी तो बहुत मुश्किल। इस सिलसिले में हमारे एक भाई मोहम्मद अनवर साबरी, उन्होंने सोचा कि बैठ के रोने से कोई फायदा नहीं है, हम खुद कदम उठाएं। उन्होंने ये कदम उठाया और फिर उसके बाद दीगर लोगों ने उनका साथ दिया कि इस मिशन में हम ज्वाइन करें, और आज माशाल्लाह से काशाना बसीरत यूट्यूब चैनल में मुख्तलिफ दीनी कुतुब मौजूद हैं जिनसे नाबीना अफराद इस्तफादा कर रहे हैं और बीना अफराद इस्तफादा कर रहे हैं। इसमें हर टॉपिक की किताबें हैं, मजहबी, दीनी, आइम्मा की सवाने उम्री और वक्तल की किताबें, जिससे मुख्तलिफ लोग इस्तफादा कर रहे हैं और दीन का इल्म जो है वो चारों तरफ फैल रहा है रोशनी। आप में से किसी को अगर हमारे कारवान का हिस्सा बनना है तो बिल्कुल आप लोग मुझसे shaziarizvi@gmail.com में रابطہ कर सकते हैं। अब मैं किताब की ऊपर लेक्चर देने के लिए डॉक्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगी कि होपफुली उनका माइक आप सॉल्व हो गया हो। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम जी, आवाज मेरी साफ आ रही है? जी बिल्कुल साफ आ रही है। ठीक है, यानी मैं गुफ्तगु शुरू कर लूं? बिल्कुल बिल्कुल। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد خدا بندہ متعال کا شکر گزار ہوں کہ جس نے ہمیں یہ توفیق عنایت کی آج ایک بہت ہی خوبصورت کتاب ایک بہت ہی بہترین انداز میں لکھی ہوئی کتاب کے بارے میں مختصر سے گفتگو کریں اس کتاب کے بارے میں گفتگو کرنے سے پہلے میں آپ لوگوں کو اس کتاب یا اس جیسی کتابوں کا ایک پس منظر بتانا چاہتا ہوں کہ یہ کتابیں کیوں لکھی جاتی ہیں۔ دیکھیں، اسلام میں انسانوں کو خدا کے قریب کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے جو سب سے اہم چیز عطا کی ہے اسے عقل کہتے ہیں۔ عقل کے ذریعے سے ہم زندگی گزارتے ہیں، عقل کے ذریعے سے ہم اچھائی اور برائی کو سمجھتے ہیں۔ عقل ہی ہماری رہنمائی کرتی ہے کہ کون سا کام ٹھیک ہے اور کون سا کام غلط ہے۔ بس جب ہم عقل کے ذریعے سے سمجھتے ہیں تو کیا ہماری عقل ان سب چیزوں کو بہت بہتر انداز میں سمجھ سکتی ہے یا نہیں؟ تو ہماری عقل بہت سارے مقامات پر ناقص ہوتی ہے۔ ہماری عقل کی رہنمائی کے لیے خداوند متعال نے ایک چیز کا انتظام کیا، اسے کہتے ہیں وحی۔ وحی کا مجموعہ جسے ہم قرآن مجید کہتے ہیں۔ بہت سارے مقامات ایسے ہیں کہ جہاں ہماری عقل صحیح سمجھ نہیں پاتی، وہاں پر قرآن مجید میں وحی کے ذریعے سے، ایک چراغ کے ذریعے سے ہماری عقل کی رہنمائی کی جاتی ہے۔ بس یہ دو چیزیں، بچے بھی سن رہے ہیں تو آپ اس کو ایسے سمجھیے کہ ایک راستہ ہے، اور جب آپ اس راستے پر چل رہے ہوں تو گویا کہ آپ کے سامنے ایک چراغ جلتا ہوا چلا جا رہا ہے، روشنی کا ایک چراغ ہے جو آپ کے آگے آگے چل رہا ہے اور جس کو دیکھ کر آپ راستے پر چل رہے ہیں۔ اچھا، یہ جو انسان اس راستے پر چل رہا ہے، اس کے پاس بھی دو چیزیں ہیں، ایک کا نام ہے خوف، ایک کا نام ہے امید۔ ہم میں سے کوئی بھی انسان اس وقت تک کسی بھی مسئلے میں بہتر طریقے سے عمل ہی نہیں کر سکتا جب تک یہ دونوں چیزیں نہ ہوں ہماری زندگی میں، خوف بھی ہو اور امید بھی ہو۔ اور اسی دو چیزوں کے ذریعے سے، یہ بچوں کو سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ دو چیزیں کیا ہوتی ہیں، ایک کا نام ہے خوف، ایک کا نام ہے امید۔ یہ آپ ایسی سمجھ لیں کہ آپ کے ہاتھ میں، آپ اگر کسی راستے سے گزر رہے ہوں تو آپ کے ہاتھ میں ایک تلوار ہو اور ایک ڈھال ہو۔ تلوار سے آپ اپنے اس راستے میں آنے والی مشکلات کو اور اپنے دشمنوں کا خاتمہ کرتے ہوئے چلے جاتے ہیں، اور ڈھال کے ذریعے سے اپنی حفاظت کرتے چلے جاتے ہیں۔ امید اور خوف، یہ تقریباً زندگی کے اندر ایسی عمل کرتے ہیں۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ اسکول کے اندر بھی اگر ٹیچر نے کوئی کام کروانا ہوتا ہے تو آپ کو کہتی ہیں کہ اگر آپ یہ کام کریں گے تو آپ کو فلاں چیز دی جائے گی، یہ امید دلائی جاتی ہے۔ اور اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا تو آپ کو اس طرح سے پنش کیا جائے گا، سزا دی جائے گی، تو یہ خوف ہے۔ بس بہت سے بچے وہی کام امید کی وجہ سے کہ ہمیں انعام ملے گا، ہمیں کوئی چیز ملے گی، اس کی وجہ سے انجام دیتے ہیں۔ اسی کام کو بہت سے بچے خوف کی وجہ سے انجام دیتے ہیں کہ مار نہ پڑ جائے، مس ناراض نہ ہو جائیں، ٹیچر ناراض نہ ہو جائیں، اس قسم کی توجہات کے ساتھ۔ بس یہ چار چیزیں ہو گئیں، عقل، وحی، خوف اور رجا۔ وہ انسان اسلام کی نظر میں کامیاب ہے کہ جو ان چاروں چیزوں کو ساتھ لے کر چلے، وحی کی روشنی میں عقل سے چلے، خوف اور رجا کا دامن بھی ہمیشہ تھامے رہے۔ یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے، جب سے اسلام آیا ہے اس حقیقت کی طرف متوجہ کرتا رہا ہے۔ اگر میری بات یہاں تک آپ سب تک پہنچ گئی ہے تو مجھے کسی طرح سے مطلع ساتھ ساتھ کرتے رہیں کہ مجھے یہ احساس ہو کہ بات پہنچ رہی ہے، چونکہ کہیں خدا نہ خاصا نیٹ کی وجہ سے بات ڈسکنیکٹ نہ ہو جائے۔ نہیں آقا، بالکل پہنچ رہی ہے آپ کی بات، اور ریکارڈنگ بھی ہو رہی ہے، جزاک اللہ۔
अच्छा, बस फिर अगर मुमकिन हो ना तो थोड़ा सा यहाँ पे ये कमेंट्स के अंदर कुछ लिखती रहें कि मैं ज़हनी तौर पर ये मुतवज्जे रहूँ कि बात पहुँच रही है, हर थोड़ी देर बाद जब बात मुकम्मल हुआ करे तो एक इशारा सा दे दिया करें ताकि मैं ज़्यादा बेहतर तरीके से गुफ्तगू कर सकूँ। अच्छा, यहाँ ये मसला जब से इस्लाम आया था इन उमूर की तरफ मुसलमानों को मुतवज्जे किया गया, यही वजह है कि हमारे यहाँ जो अहादीस हैं चाहे वो अहले सुन्नत में हों चाहे शियों में हों, दो किस्म की हदीसें कसरत से पाई जाती हैं। कुछ अहादीस को कहा जाता है तशवीकी अहादीसें, कुछ को खौफ दिलाने वाली हदीसें कहा जाता है, तरगीबी हदीसें कह लें आप, तशवीकी हदीसें, तरगीबी हदीसें, खौफ दिलाने वाली तख़वीफी हदीसें, डराने वाली हदीसें। तशवीकी हदीसें ऐसी होती हैं कि आपने कितनी ही ऐसी अहादीस पढ़ी होंगी जिनके अंदर इस हकीकत की तरफ इशारा किया जाता है, अगर किसी शख्स ने एक मरतबा तस्बीहात अरबा पढ़ा, तस्बीहात अरबा का वर्द किया है, तस्बीहात अरबा पढ़ी तो जन्नत के अंदर उसका बाग लग जाएगा, उसने अगर सुबहान अल्लाह कहा तो उसको ये अजर मिलेगा, अल्हम्दुलिल्लाह कहा तो ये दरख्त लग जाएगा, फलां अकीक का दरख्त लग जाएगा, ये होगा जन्नत के अंदर घर तामीर हो जाएगा। ये किसी अमल की तरफ रागिब करने के लिए कि अजान अगर इंसान अपने घर के अंदर दे और जहां जहां तक अजान की आवाज़ जाएगी उसके गुनाह माफ हो जाएंगे, इकामत के बारे में भी ऐसे ही हैं, किसी को पानी पिलाने के बारे में भी ऐसे ही हैं। ये एक तवील सिलसिला है अहादीस का जो तरगीब दिलाने के लिए, बाज कामों की तरफ रागिब करने के लिए। इसी तरह से अहादीस का एक मजमुआ है खौफ दिलाने वाला, जो डराने के लिए हैं कि ये काम करोगे तो ये नुकसान होगा, ये काम करोगे तो खुदा नाराज होगा, ये काम करोगे तो इस तरह से अजाब दिया जाएगा, ये काम करोगे तो जबान गुद्दी से खींच ली जाएगी, ये काम करोगे तो फला मुसीबत नाजिल होगी, ये काम करोगे तो रिस्क तंग हो जाएगा, ये काम करोगे तो मसलन मुसीबतें घर में डेरा जमा लेंगी, ये काम करोगे तो नौकरी छूट जाएगी, और दसियों किस्म की इस किस्म की तरफ खौफ दिलाया गया है। अब क्या हुआ कि वक्त गुजरने के साथ साथ हमारे यहाँ अफसोस के साथ ये तारीख इस्लाम की एक हकीकत है, वक्त गुजरा मुसलमानों की तादाद बढ़ी तो इन अहादीस के ऊपर बाज़ अफराद ने कूफा और बसरा के मुहद्दिसीन में से बाज़ की तरफ ये निस्बत दी जाती है, उन्होंने ये महसूस किया कि मुसलमानों की तादाद ज़्यादा हो गई है, नए नए काम राइज हो रहे हैं तो लिहाजा इनको इन कामों की तरफ रागिब करने के लिए या इन कामों से रोकने के लिए कुछ अहादीस बनाई जाएँ। तो वहाँ पर बहुत सारी अहादीस, ऐसी अहादीस के जिनके अंदर सवाब होता था या जिनके अंदर डराया जाता था, वो अहादीस बनाई गई, घड़ी भी गई हैं इस्लाम के अंदर। अहादीस जाली हदीसें बनने का एक पस मंज़र यही खौफ दिलाना और यही रागिब करना भी रहा है। अच्छा, इसके बाद अब आप अगले मरहले में चलें। ये मैं पूरी तारीख बयान नहीं करूँगा, मैं सिर्फ और सिर्फ इस पस मंज़र की तरफ आपको ले आया। उसके बाद फिर ज़माना तरक्की करते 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 ये जो मौजूदा ज़माना आया जिसमें किताबें छपना शुरू हुई, तो यहाँ पर पहुँचकर या इससे पहले भी बास अफराद ये देखते थे कि अगर खौफ दिलाया जाए ना तो ज़्यादा मुअस्सर होता है, उम्मीद दिलाई जाए तो माशरे के अंदर बेराहरवी फैलती है। अगर आप किसी से ये कह दें कि अगर अजान दोगे और तुम्हारे सारे के सारे गुनाह माफ हो जाएंगे जहां जहां तक तुम्हारी आवाज़ जाएगी, तो वो एक दफ़ा अजान दे के मुतमईन हो जाता था कि बस अब तो मेरी जान छुट गई गुनाहों से, तो वो जरी हो जाता था गुनाह करने पर। तो इन जैसी शख्सियात ने या इन जैसी और बहुत सी शख्सियात ने ये महसूस किया कि अगर यही सिलसिला जारी रहा और इनको तशवीक की जाती रही, शौक दिलाया जाता रहा, तो नतीजा ये होगा कि ये तो कोई नेक काम करेंगे ही नहीं, ये तो सबके सब बुराई की तरफ रागिब हो जाएंगे। तो लिहाजा एक सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि खौफ की तरफ रुझान ज्यादा हो गया और खौफ का असर भी देखा उन्होंने। खौफ का असर ये देखा कि लोग मुतासर होकर अपने आमाल को डर जाते थे और फिर उन कामों को अंजाम नहीं दिया करते थे। तो नतीजा क्या हुआ कि हमारे यहाँ से शौक वाली अहादीस, तरगीब वाली हदीस, रगबत दिलाने वाली अहादीस कम होती गई, खौफ वाली बढ़ती चली गई। फिर जब किताबें शाया होने का मरहला शुरू हुआ तो उसके बाद भी फिर हम ये देखते हैं कि एक तवील फहरिस्त है जो इस नौयत की किताबों के में नज़र आती है, उसमें सियाहत गर्ब है, रूहों का सफ़र है, बरज़ख़ है, मनाजिल आखरा है,
कब्र का मंजर है और इस टाइप की बहुत सारी किताबें हमें नजर आती हैं कि जिनमें आज भी बहुत सारे लोग अगर उनसे आप बात करें तो वो आपको अपने यादों के तौर पर बताएंगे कि जब हमने पहली मर्तबा रूहों का सफर पढ़ी थी या बरज़ख का मंजर पढ़ा था या कब्र का मंजर पढ़ा था या फलां किताब पढ़ी थी, मनाजिल उल आखरा पढ़ी थी, सियाहत गर्ब पढ़ी थी, तो रात को नींद नहीं आती थी खौफ की शिद्दत से, हमें फला मंजर की वजह से सो नहीं पाते थे। ये आपको एक बहुत सारे लोग ऐसे मिलेंगे जो खौफ की शिद्दत में नौजवानी में ऐसी किताबें पढ़ लेते हैं और नतीजा क्या होता है कि वो खौफ उनके ऊपर तारी हो जाता है। जब भी एक बात याद रखिएगा, इससे पहले कि मैं अभी इस किताब की तरफ बढ़ूं, जब भी ये जो चार अनासिर मैंने शुरू में बयान किए थे, ये अपना जो इनका जो हिस्सा है उसमें जहां कहीं भी ऊपर नीचे हो जाएंगे ना, नतीजा क्या होगा कि इंसान एक इत्तेदाल के दायरे से निकल जाएगा, इत्तेदाल का जो रास्ता है ना उससे खारिज हो जाएगा। अगर कोई शख्स सिर्फ और सिर्फ अक्ल पे डिपेंड करना शुरू कर दे तो नतीजा क्या है, खौफ और रजा, खौफ और उम्मीद उसकी जिंदगी में बेमाना हो जाएंगे, वो बेराहरवी का शिकार हो जाएगा। अगर कोई बहुत ज्यादा रगबत वाली अहादीस की जानिब रागिब होने की वजह से और बिल्कुल कहे कि बस अली अली करो और सारी निजात हो जाएगी, नतीजा क्या है, वो भी बेराहरवी का शिकार हो जाएगा। अगर कोई खौफ की तरफ चला जाए वो भी बेराहरवी का शिकार हो जाएगा। सब में चलना वही की रोशनी में है और बराबर चलना है। वही में भी यही है कि अकल के जरिए से वही की तरफ जाना है, अगर अकल नहीं है तो वही के पीछे भी नहीं चल सकते। तो लिहाजा ये अल्लाह ताला ने बड़े हिसाब किताब के साथ ये सिलसिला जारी रखा है इंसान को इस रास्ते पर चलाने का। अब आते हैं हम, ये बात समझ में आ गई हमें कि ये किताबें या इस टाइप की किताबें इसी पस मंजर में लिखी जाती हैं। ये किताब अलबत्ता मैं अपने बाज कामों की वजह से, बाज मसाइल और उमूर की वजह से पूरी नहीं पढ़ सका, लेकिन तकरीबन आधी के करीब मैंने ये किताब पढ़ी है और इसके अंदर भी मुझे तकरीबन वही चीज नजर आई जो उन बाकी किताबों के अंदर हम पहले देख चुके थे। अच्छा, यहाँ पर अब मैं इस किताब के हवाले से जो इसके प्लस पॉइंट हैं वो जिक्र कर किए देता हूँ कि इसकी वजह से एक तो ये किताब नशरे शहीद इब्राहिम हादी की तरफ से शाया हुई है। आम तौर पर इसके बारे में मशहूर ये है कि इस किताब को मुतादिद अफराद में तहरीर किया है, लेकिन अभी मुझे उनके इनके मुसन्निफ का नाम याद नहीं आ रहा, मैंने फारसी में भी देखा है, शायद अगर मोहसिन नाम के कोई शख्सियत हैं उन्होंने शायद तहरीर किया है, अभी वो नाम मैं भूल रहा हूँ। अच्छा, उन्होंने तहरीर किया है, वो रावी हैं इसके, और उसके बाद जो है ना वो मुस्बत पॉइंट इस किताब के अंदर माशाल्लाह काफ़ी हैं। ये किताब इस हवाले से एक कामयाब किताब है कि इंसान को बहुत सारी अच्छाइयों की तरफ रागिब कर रही है और बहुत सारी गुनाहों से और बहुत सारे मसाइल से जो जिंदगी के अंदर अखलाकी मसाइल या गैर अखलाकी चीज़ें हैं उनसे दूर करने का सबब बन रही है। ये अपनी तरफ से इसके अंदर बहुत प्लस पॉइंट हैं, लेकिन चंद चीज़ें जो मैं अपनी जिम्मेदारी समझते हुए बयान करना चाहूँगा वो ये कि इस किताब के अंदर भी खौफ का उनसर जो है वो बहुत नुमाया रखा गया है, बहुत ज़्यादा डराया गया है, ये एक बात। और दूसरी बात जो इस किताब के अंदर अहम है वो ये कि इसके अंदर बहुत ज़्यादा जिस हद तक मैंने पढ़ा है आधी किताब के अंदर, इसमें कुछ है और चंद मकामात से, तो इसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो बज़ाहिर गलत नज़र आती हैं। अब वो अगर आप लोगों ने दिक्कत नज़र से इस किताब का मुतालिया किया होगा तो आप मेरी बात की तायद करेंगे। मसलन इस किताब के स्टार्ट में ही आपको एक चीज़ नज़र आती है कि इसमें शहीद कासिम सुलेमानी का हवाला दिया जाता है और इन बातों को ख्वाब होने के बावजूद इस तरीके से पेश करने की कोशिश की जाती है जैसे कि ये वाकया हकीकत पर मुश्तमिल हो। लिहाजा सबसे पहली बात जो आपके जहनों में होनी चाहिए कि ये सिर्फ और सिर्फ एक ऐसी किताब है जो इस पस मंजर में लिखी गई है कि आपको बाज़ चीज़ों की जानिब राग़िब किया जाए
और बाज गुनाहों से दूर किया जाए, इसका किसी ख्वाब और किसी हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। इसके अंदर सच्चाई सिर्फ वो चंद रिवायात या वो चंद बातें हैं जो इसके अंदर जिक्र हुई हैं, बाकी इसके अंदर खौफनाक हद तक बहुत सारे मसाइल को बयान किया गया। मैं बास चीज़ें आपको बयान करता हूँ। अच्छा, उसको साबित करने के लिए यानी ख्वाब कहकर उसका इकरार भी किया गया कि ये ख्वाब है, और लेकिन उसके साथ ही मौत के तजर्बे को बयान किया गया है। मौत का तजर्बा बयान करने में जितने भी वाक़ियात तहरीर किए गए हैं, किसी एक के अंदर भी इतनी तफसील और इतने उमूर बयान नहीं हुए कि जिसको ये कहा जा सके कि हाँ ऐसे ही हुआ है, यानी किसी और ने भी ऐसे बयान किए हों। नहीं, कोई भी नहीं। आमतौर पर वो डॉक्टरों की बातें होती हैं, नर्सों की बातें या कुछ और चीज़ें, लेकिन इसके अंदर तो एक ऐसा वो है कि लोगों के सोच तक को पढ़ा जा रहा है। अच्छा, मैं कुछ चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता ये बताता चला जाता हूँ। ये जो किताब के स्टार्ट में इन्होंने ये कहने के बावजूद के ये ख्वाब है और ख्वाब हर फर्द के लिए उचित होता है, लेकिन उसके बावजूद शुरू में ये जो मौत के तजर्बे के तौर पर चीज़ें लिखी हैं ना, ये नौजवान अफराद जब पढ़ेंगे ना तो उनके जहनों के अंदर ये बात पक्की हो जाएगी कि ये किताब 100% सही है। तो लिहाजा स्टार्ट में ये चीज़ें लिखने की ज़रूरत नहीं थी। ये एक तजाद है कि आप एक तरफ से इस किताब को ख्वाब कह रहे हैं और उसके बाद फिर उस ख्वाब को हकीकत का रूप देने के लिए उसको भरपूर तौर पर साबित करने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, जहां से किताब शुरू होती है उसमें दिलचस्प चीजें जो हंसी भी आती है उसमें यह है कि जनाब, ये जहां से किताब शुरू हो रही है वहां पर ऐसा है कि मसलन ये रात को 12 बजे सोते हैं। अगर मैं सफ़ा निकालने में कामयाब हो गया ना तो शायद ज़्यादा बेहतर हो जाएगा, जहाँ ये अपने लिए वो किया करते थे। रात को 12 बजे इनकी आँख खुलती है। हाँ, ये सफ़ा नंबर है इस किताब का 17, और उसमें कहते हैं कि इसराइल जब वो आए और मेरी आंख खुली तो इसी असना में मेरी आंख खुल गई, इर्द गिर्द गौर से देखा तो अंधेरे में उठने की कोशिश की लेकिन जिस्म में शरीर बाएं तरफ वो था, तो घड़ी पर नजर पड़ी तो दिन के 12 बज रहे थे। ये नमाज शब पढ़कर सोए हैं और उसके बाद दिन के 12 बजे इनकी आंख खुली है। फिर उसी सफ़े के दूसरे पैराग्राफ में कहते हैं, सुबह होते ही मशहद मुकद्दस की फिक्र में लग गया। यानी इसका मतलब ये है कि ये या तो इनकी सुबह का आगाज 12 बजे से हो रहा है। चले ठीक है, बाज़ अफराद की सुबह का आगाज लेट होता है, 12 बजे से होता है, इसमें कोई ऐब नहीं है। अब आप ये देखें कि उसके बाद ये जाते हैं, इनका एक्सीडेंट इतना जोरदार किस्म का होता है कि ये अपनी बाइक से उछलते हैं, गाड़ी के ऊपर गिरते हैं, फिर उसकी विंड स्क्रीन से टकराते हुए छत और उसके पीछे जाके गिरते हैं और इनको कुछ नहीं होता। चलें, मुमकिन है बाज़ औक़ात ऐसा ऐसे वाक़ियात हो जाते हैं, हो गया इतनी ज़ोर से, लेकिन फिर भी आदमी 2-4 मिनट 10 मिनट 15 मिनट अपनी हड्डियां वगैरह देखता है। इत्तेफाक़न मेरा अपना भी एक्सीडेंट हुआ था, 10-15 मिनट लेटा रहा चेक करने के लिए कि बच गया हूँ या नहीं बचा। तो खैर, उसके बाद फिर क्या होता है कि इनके मोटरसाइकिल को भी कुछ नहीं होता। ठीक है जी, मोटरसाइकिल भी चल रहा है। उसके बाद दिलचस्प चीज़ ये है कि ये उस वक्त फिर घड़ी में टाइम देखते हैं तो फिर दिन के 12 बज रहे होते हैं। तो ये बज़ाहिर मुझे नहीं मालूम क्या इनकी घड़ी ख़राब है कि जो मुसलसल 12 बजाय चली जा रही है। अच्छा, ये एक नमूने के तौर पर मैंने अर्ज़ किया। फिर इन्होंने जो अपनी ज़िंदगी के साल वगैरह लिखे हैं उसमें भी थोड़ी सी गड़बड़ पाई जाती है। शमसी और मीलादी इसी सालों को मिक्स किया है, वो सही तरीके से अपनी जगह पर बैठ नहीं पा रहे हैं, लेकिन वो हो जाता है क्योंकि ये एक रिवायत है और उन्होंने मुमकिन है उसको इतनी अहमियत ना दी और ये किताब के असली उस पर वो भी नहीं कर रहे। अच्छा, एक मुश्किल जो इस किताब के अंदर मजमूई तौर पर नज़र आती है वो ये कि बाज़ आयात को गलत तौर पर इसमें अपनी बात को साबित करने के लिए फिट कर दिया गया है।
एक और इसके बाद भी इससे बड़ी मुश्किल ये है कि इस किताब में कयामत से मुराद कयामत नहीं है बल्कि बरज़ख मुराद ली गई है। कहा तो कयामत कहा है लेकिन बरज़ख मुराद ली गई है, बरज़ख मुराद है। अच्छा, यहाँ पर कयामत या मौत के बाद के जो मराहल होते हैं ना, इसमें हमारे एतकादात के मुताबिक मीज़ान का मरहला गुजरने के बाद इंसान को उसका आमाल नामा दिया जाएगा जिसके अंदर ये देखा जा सकता है कि भाई क्या ठीक है और क्या गलत है, जबकि ये फौरन स्टार्ट में ही सीधे बरज़ख में नामे आमाल तक पहुंच जाते हैं। अच्छा, नामे आमाल में भी इसको मौजूदा दौर के साथ वो बिल्कुल सेट करने के लिए उन्होंने क्या किया है कि इसको एक टैब की सूरत में, इसको लैपटॉप की या एक वो कोई डिजिटल बुक की सूरत में है कि क्लिप की सूरत में जिंदगी चल रही है। हालांकि उससे भी बेहतर अगर ये मिसाल देना चाहते, और हम में से हर शख्स उसका तजर्बा करता है, अगर अभी भी मैं अपने सुनने वालों से कहूँ कि आप अपनी जिंदगी का अपनी जिंदगी का एक वाकया जहन में लेकर आए, कोई अहम वाकया, कोई हादसा खुदा ना खास्ता, कोई खुशी का लम्हा, मसलन ये अभी ये जो बच्चे बैठे हुए इनके पास होने का मरहला, घर में आए तो खुशी का आलम, आपकी जितनी भी कैफियत कोई भी वाकया अपना सोचेंगी ना, माजी में जैसे ही आप सोचने की कोशिश करेंगे तो आप फौरी तौर पर अपने आप को थर्ड पर्सन के तौर पर देखेंगे, यानी आप एक बुलंद मकाम से बैठकर और उस सारे मंजर को देख रहे हैं। ये हमारे जहन के अंदर खुदावंद मुताल की तरफ से थर्ड पर्सन का तस्वुर पहले से मौजूद है। अलबत्त ये एक लंबी वो है बात है कि ये कैसे आता है, क्यों आता है। आप अपने किसी भी वाक्य का तस्वुर, माजी के किसी वाक्य का तस्वुर करेंगे कि किसी साहब से मुलाकात का, कि फलां साहब आए थे, रिश्तेदार भाई आया था, ये बहन आई थी या कोई और अजीज आया था, तो उसके आने का जो तस्वुर करेंगे तो आप उस सारे वाक्य को उस मंजर से नहीं देखेंगे जिस मंजर से जब आपके साथ ये पेश आया था, बल्कि एक थर्ड पर्सन के तौर पर देखेंगे। तो क्या ही बेहतर होता कि वो इस वीडियो टाइप की किताब के बजाय उस रो में ले जाते। अच्छा, उसके बाद फिर इस किताब के अंदर जो बास उमूर अंजाम दिए गए वो ये कि सिर्फ बास चीज़ों को ना राइज करने के लिए, ये किताब इसलिए लिखी गई है ताकि कुछ गुनाहों से लोगों को दूर किया जाए और कुछ नेकियों की तरफ रागिब किया जाए, इसको तरवीजी किताब हम कहते हैं, राइज करने के लिए। उसमें आमतौर पर वो गुनाह, वो मसाइल जो ईरान में आमतौर पर राइज हैं उनकी तरफ ज़्यादा तवज्जो की गई है, वो बैतुल माल का मसला हो और इस टाइप की चीज़ें। मैं भी जिस मसले की तरफ इशारा करना चाह रहा था वो ये था कि उन मसाइल को रोशन करने, वो वाजे करने के लिए इन्होंने क्या किया है कि यानी बाज़ चीज़ों की तरफ रागिब करने के लिए, इत्तेफाक से अभी जो है ना वो मेरे जहन से मसाला निकल रहा है, बड़ी प्यारी मिसाल आई हुई थी इसी किताब की, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। टाइम है ना अभी? हाँ, तकरीबन मेरा ख्याल है 10 मिनट टाइम है, 10 मिनट या 5-7 मिनट। अच्छा, अभी भी जहन में दोबारा वापस नहीं आई क्योंकि कहीं लिखा हुआ नहीं है। हाँ, आ गया। वो ये कि बाज गुनाहों की अहमियत को वाजे करने के लिए इन्होंने हत्ता के सोच तक को गुनाह करार दिया है। देखें, इस्लाम में, तशय्यों में, दीन में किसी की जान बचाने को बहुत ज्यादा अहमियत दी गई है। मसलन इस किताब के अंदर लिखा जाता है कि जनाब ये साहब छलांग लगाते हैं डैम में, और उस डैम में छलांग लगाने के बाद ये एक बच्चे को बचा लेते हैं। कुरान मजीद के अंदर कहा गया है कि अगर किसी बच्चे की जान बचाई जाए तो वो तो गोया के कान ऐसे है कि उसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। फिर ये कैसे मुमकिन है कि वो शख्स जो है उसका सवाब वापस छीन लिया जाएगा,
जबकि उसका सवाब पता क्यों छीन लिया जाता है, वो सारा महव कर दिया जाता है, इसलिए कि उसने दिल में ये सोचा होता है कि ऐ काश अगर मैं इस इलाके का गवर्नर होता, ये दिल में सोच रहा है, अगर मैं इस इलाके का गवर्नर होता तो इस वाक्य का खूब नशर-ओ-इशारत करता, ये करता वो करता, ये दिल में सोच रहा है, किसी के साथ इजहार नहीं कर रहा है, ये कतअन रियाकारी नहीं है, इसको कतअन किसी ने गुनाह नहीं कहा। हत्ता के इस्लामी नुक्ते नजर से अगर किसी ने जहन के अंदर किसी गुनाह का इरादा भी किया है तो वो गुनाह नहीं है। हाँ, अगर ये शख्स डैम में छलांग या नहर में या दरिया में छलांग लगाने से पहले ये फैसला करता कि जनाब मैं छलांग लगा के बच्चे को बचा लूंगा और बचाने के बाद जो है ना वो उसके बाद फिर बचत हो जाएगी, फिर मेरी बल्ले बल्ले हो जाएगी, तो इसको आप कह सकते हैं कि ये रियाकारी कर रहा है। लेकिन एक आदमी बचा के ले आया और उसके बाद वो सोच रहा है दिल के अंदर, तो उसका अमल महव होने की कोई वजह ही नहीं है, इसको इसको इसका अमल तो महव हो ही नहीं सकता। फिर ये कि बास चीजों को की तरफ मुतवज्जे करने के लिए दूसरे बड़े अमाल का बेड़ा गर्क किया है। मसलन आप वो देखें, वो आपने पढ़ा होगा कि उसने एक इमाम बारगाह बनाया, हुसैनिया बनाया, हुसैनिया इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जिक्र के लिए लोगों को इकट्ठा कर रहा है, जहां मजालिस हो रही हैं सारा साल, लोगों के चेहलों मजालिस और पता नहीं क्या क्या हो रहे हैं, एक सवाब का एक अजीम सिलसिला उसने अपने उसमें शुरू करवाया है, और सिर्फ इस वजह से कि उसने कहीं पर वो तोहमत लगा दी थी उसके ऊपर, वो भी अपनी निजी महफिल में बैठे हुए तोहमत लगा दी थी, कुछ कह दिया था इस नौजवान के बारे में, कि अब वो तोहमत की कैफियत तो नहीं बयान की गई, मुमकिन है आमतौर पर मसाजिद की इंतजामिया जो तोहमतें लगाती है वो इसी टाइप की होती है कि इसने चंदा लेके खा लिया, इसने फलां कर लिया, इसने फलां के साथ गठजोड़ कर लिया, बच्चा था या कोई इस किस्म की उल्टी सीधी की तोहमत लगा दी होगी, तो इस तोहमत के बदले में वो सारे का सारा सवाब इमाम बारगाह का इसके खाते में डाल दिया। ये सिर्फ और सिर्फ तोहमत से बचाने के लिए दूसरा सवाब कम कर दिया गया। या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वो अजीम हस्ती, उनके उसमें खिदमत करने का सवाब 5 साल करवा दिया गया। ये बहुत सारे सवाबात और सवाब और जजा का जो ये सिलसिला है ना, ये बहुत बेढंगा किया गया है लेकिन मुअस्सर है। मैं इसका इनकार नहीं करता कि जो भी शख्स पढ़ेगा, मैं भी पढ़ूंगा, तो मेरे दिल के अंदर भी एक कैफियत सी तारी होगी कि नहीं यार ये काम नहीं करना चाहिए, उस गुनाह से तो बचूंगा, लेकिन मैं मेरी जिम्मेदारी जो है वो सिर्फ ये है कि मुझे इस किताब के बारे में अपने बच्चों को, अपने नौजवानों को, अपने बुजुर्गों को, जो जिन चीज़ों से मैं एक तालिबे इल्म होने के अनुमान से आशना हूँ, उनकी तरफ मुतवज्जे करूँगा। अच्छा, इसके अंदर इत्तेफाक से एक बहस देखी थी, वो थी एक बाज मकामात पर कि इसकी ना चश्मे बरज़खी खुल गई है। चश्मे बरज़खी खुलने का सिलसिला ये कि इंसान को ना लोगों की वो जो असली कैफियत होती है ना वो नजर आना शुरू हो जाती है कि ये आदमी मसलन एक दरिंदा है, ये खून आशाम है, ये फलां है, ये है। ये याद रखिएगा, अल्लाह सत्तारुल उयूब है, किसी वो खुदा जो ये बर्दाश्त, वो जो अपने आप को सत्तारुल उयूब कह रहा है, वो किस तरह से इस बात को बर्दाश्त करेगा कि अपने एक आम से आदमी को, चलो नेक आदमी को, इतनी इजाजत दे दे कि वो उसी के बंदों के बारे में जानना शुरू हो जाए। आपने हजरत मूसा का वो वाकया यकीनन सुना हुआ होगा कि हजरत मूसा जैसी हस्ती जो है वो दुआ करती है बारिश के लिए, खुदावंद मुताल बारिश बरसा नहीं बरसाता, वो मुस्तजाबुद दावा नबी दुआ कर रहा है, बारिश नहीं हो रही, पूछा कि यार कलीमुल्ला है खुदाया, बारिश क्यों नहीं हो रही, कहा कि इस तुम्हारे दरमियान में गुनाहगार आदमी है, बारिश उसकी वजह से नहीं हो रही। तो हजरत मूसा ने ऐलान कर दिया कि भाई फलां साहब की वजह से, किसी कोई एक साहब हैं गुनाहगार हैं, उन्होंने ये हरकतें की हैं और उनकी वजह से बारिश नहीं हो रही। अब सब लोगों को तजस्सुस हुआ कि अब हजरत मूसा नाम भी बताएं, हजरत मूसा को अल्लाह ने भी नहीं बताया, तो हजरत मूसा ने कहा कि खुदाया बता उसको, अभी मैं बाहर निकाल देता हूँ। तो थोड़ी देर में बारिश शुरू हो गई, तो हजरत मूसा ने कहा खुदा अभी तो बारिश हो नहीं रही थी, कहा अब उसी आदमी की वजह से बारिश हो रही है। खुदा सत्तारुल उयूब है, खुदा पोशीद पर्दे रखने वाला है, खुदा किसी के बारे में कुछ नहीं बताता, ये कैसे मुमकिन है कि ये साहब बाज़ मोमिनीन के बारे में, बाज़ अफराद के बारे में, बाज़ इंसानों के बारे में उनके कैफियत बता रहे हैं कि ये खून आशाम दरिंदा है, ये फलां है, ये फलां है, ये, और उससे बदतर वो एक अलबत्ता वो हुक्म फिकही भी इन्होंने गलत बयान किया है कि
कि साली के साथ कोई नाजायज रवाबित नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक के वो थे और उसकी वजह से उन्होंने उनकी औलाद भी हराम और ये निकाह भी हराम और हुक्म फिकही भी गलत बताया है, और उससे बढ़कर ये कि बच्चों के बारे में जो नाबालिग बच्चे हैं उनके बारे में कहा है कि ये इससे बढ़कर अपने बाप से बढ़कर फासिक होंगे। भाई बच्चों के बारे में तो इस्लाम कभी किसी के बारे में नाबालिग के बारे में इस किस्म की राय नहीं रख सकता। तो ये इस किस्म के जो चीज़ें हैं, ठीक है कि इन किताबों के ज़रिए से जहाँ बाज चीज़ों की तरफ रग़बत पैदा हो रही है वहाँ बाज चीज़ों में वो भी ज़्यादा रवि का मुजाहरा किया गया है, तजावुज़ किया गया है, हद से बढ़ा गया है। तो मेरी आप लोगों से दरख्वास्त होगी कि इस किताब को पढ़कर कोशिश कीजिएगा कि इसके अंदर जो अच्छी चीज़ें हैं चाहे वो खौफ के हवाले से हो रजा के हवाले से उस हद तक अपने आप को अल्लाह मुझे भी आरास्ता होने की तौफीक दे और दूसरों को भी। लेकिन वो उमूर कि जिसकी वजह से किसी मोमिन किसी इंसान की इज्जत व आबरू पर हर्फ आए, इज्जत व आबरू किसी भी शख्स के कम होने का तसव्वुर उभरे, तो उसकी तरफ इसमें बिल्कुल भी तवज्जो ना कीजिएगा। तो ये 3 मिनट किताब के बारे में सारी गुफ्तगू हो रही थी, 3 मिनट कयामत में मैं यहीं पर अपनी गुफ्तगू ख़त्म करूंगा। और मैं एक और चीज़ अर्ज़ कर दूं कि मैंने वादा किया था कि मैं सवालों के जवाब भी दूंगा, लेकिन अभी हमारे एक मौलाना साहब तशरीफ़ लेकर आए हैं और उनके साथ एक बड़ी अहम मीटिंग में जाना है, तो अगर जल्दी जल्दी 1-2 सवाल हों तो पूछ लें ताकि मैं जल्दी से कुछ बयान करके और रफ़ ज़हमत करूँगा। शुक्रिया। अस्सलामु अलैकुम। आपका बहुत अच्छा लगा और मैं अपनी सिस्टर तीनी दरबार से रिक्वेस्ट करूँगी कि वो एक के बाद एक कार्ड लगाती जाएंगी, और आगा से रिक्वेस्ट करूँगी आप सवाल पढ़ के और जोर से उसका जवाब दे दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर बहुत से लोग विजुअली इम्पेयर्ड हैं, वो इमेज नहीं रीड कर सकते मेरी तरह, तो आप जल्दी जल्दी इनके जवाब दे दें। जज़ाकअल्लाह, बहुत शुक्रिया। शाजिया काइंडली आप सवाल ऑडियो में पूछिए तो फिर उसके साथ मैं देखती हूँ, क्योंकि उसमें थोड़ी सी शिफ्टिंग में प्रॉब्लम आ रही है, तो आप काइंडली पूछना शुरू कर दीजिए, मैं देखती हूँ कि वो उसके साथ चल जाए तो। सवाल नंबर 1, मेरी बेटियां हैं, कोई बेटा नहीं है। कहते हैं कि पहले बेटे के ऊपर वालदेन के कज़ा रोजे और नमाज वाजिब हैं, तो मेरे कज़ा रोजे और नमाज किसके ऊपर वाजिब? आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इसका सादा सा जवाब यह है कि आपको किसने इजाजत दी है कि आप अपने नमाज रोजे कज़ा करें? ये एक कि आपने कज़ा करने ही नहीं है, अपने नमाज रोजे पूरे पढ़ने हैं। हाँ, अगर कज़ा हो जाएंगे तो आपकी बेटियों के ऊपर वाजिब नहीं है। आप अपने अम्बाल में अगर खुदा ना खास्ता कोई ऐसा मुश्किल हो कि आप अदा ना कर पाए, कोई इंसान, आप से मुराद आप नहीं बल्कि कोई इंसान अदा ना कर पाए, तो उसके लिए लाजमी है कि वो वसीयत करे कि मेरी इतनी नमाजें कज़ा हैं, इतने रोज़े कज़ा हैं, उसके अम्बाल में से इन वाजिबात को अदा किया जाएगा। जज़ाकअल्लाह, ये वो सवालात हैं जो लोगों ने हमें भेजे थे, जज़ाकअल्लाह। अच्छा, दूसरा सवाल है कि मैंने जिंदगी में बहुत गुनाह किए हैं लेकिन मुझे पता नहीं था कि ये गुनाह है, तो तौबा का दरवाजा कब तक खुला होता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तौबा का दरवाजा हमेशा खुला रहता है, सकरात मौत हालत इंतजार से पहले दरवाजा हमेशा खुला रहता है। तौफीक का नहीं पता, 2 अलग चीज़ें, तौफीक इंसान को हासिल होती है या नहीं होती। हम बाज़ औकात ये समझते हैं कि दरवाज़ा तो मरने से पहले तक खुला है, तो हम बस फिर मरने से पहले 5 मिनट तौबा कर लेंगे। सवाल दरवाज़ा खुलने का नहीं है, सवाल यह है कि तौफीक कब तक है। जैसे ही जब भी आपको तौफीक नसीब हो तौबा करने की, फ़ौरन तौबा करें, दरवाज़ा खुले होने की तरफ मुतवज्जे ना हो। जी जज़ाकअल्लाह। एक सवाल ये आया था कि नमाज शब क्या ऐसे कर सकते हैं, 4 रकत सोने से पहले पढ़ ली, 4 रकत फजर से पहले पढ़ ली, और नमाज हजरत जाफर तैयार अलैहिस्सलाम नमाज शब में पढ़ सकते हैं? नमाज शब अपने 11 नवाफिल हैं,
उनको पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा छूट दी गई है। आप चाहें तो नमाज इशा के फौरन बाद अपनी 11 रकतें पढ़ें और नमाज शफ़ो बेतर मिला के नवाफिल को, और अगर आप नहीं पढ़ सकते, मसलन 11 की 11 रकत नहीं पढ़ सकते नमाज इशा के बाद, आखिरी जो वो है तो ये कि आप इशा के फौरन बाद जितनी रकतें पढ़ सकते हैं ना वो पढ़ लें, कोई मुश्किल नहीं है। हत्ता के बाज़ उलमा इस नमाज की इतनी ताकीद करते हैं, वो कहते हैं कि सुबह भी पढ़ लेना आप, यानी कज़ा के तौर पर, तो तब भी काम चलेगा। यानी वो इसकी अहमियत की बुनियाद पर कहते हैं कि आप जब भी पढ़ लें काम चल जाएगा। जजाकल्ला आगा, जजाकल्ला। अब मैं पूछूंगी हाजरीन महफिल से कि क्वेश्चन आंसर के लिए, वैसे ही हमारे पास वक्त कम है, किसी को कोई सवाल करना है तो अपना हैंड रेस कर दें या कमेंट बॉक्स पे लिख दें। रिफत बहन ने हैंड रेस किया हुआ था, रिफत आप क्या कहना चाहती हैं? अच्छा जी, आज की इस रोशनी में जाहिर है कि सबने लेक्चर सुना और मुझे तो बहुत सारे दिमाग में जो क्वेश्चंस थे वो क्लियर हुए और बहुत अच्छा लगा। बहुत ही आगा का बहुत शुक्रिया। सवालात के लिए किसी को करना है ये सवालात फिर आप ले लीजिएगा, मैं माजरा चाहता हूँ कि ठीक है मुझे थोड़ी सी जल्दी है, बिरादरान बैठे हुए मेरे इंतजार में, तो खुदावंद मुताला आपकी तौफीक का खैर में इजाफा करे इंशाल्लाह। फिर अगर अल्लाह ने तौफीक दी तो फिर दोबारा हाजिर होंगे जज़ाकल्लाह इंशाल्लाह। आपके टाइम का बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, जिन जिन ने भी दुआए इमाम ज़माना के लिए, अब्बास हुसैन बेटा, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआए सलामती है इमाम ज़माना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा قل ولي الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك سوى وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. Thank you. جزاك جیتے رہیں جزاك اللہ. बहुत अच्छा लगता है जब माशाल्लाह इतने छोटे छोटे बच्चे अपनी पाक जुबान से जिक्र करते हैं, इमाम की ये दुआ करते हैं, इमाम भी जवाब में दुआ देते होंगे और कामयाबी हो। जितने लोगों ने शिरकत की सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने शिरकत की, इस इवेंट को सक्सेसफुल बनाया। बिलखसूस ज़हरा एकेडमी कराची के ताउन से हमारा ये इवेंट हुआ, बहुत शुक्रिया ताउन का। और स्पेशली ये इवेंट सक्सेसफुल हो ही नहीं सकता था विदाउट द सपोर्ट एंड ऑल हेल्प ऑफ माई सिस्टर सीमी जवार, जिन्होंने पीछे से पूरा मैनेज किया टेक्निकल हर चीज और इस इवेंट को सक्सेसफुल बनाया, मुझे हर कदम पे मोटिवेट किया और फिर
आप में से जिसको भी हमारा ये मिशन ज्वाइन करना है, मुझे shaziarizvi@gmail.com में रब्ता कर सकती हैं और आपको हम टीम से कनेक्ट कर देंगे। इल्तमास दुआ, अगली नशिस्त में मुलाकात होगी।